कभी कभी लगता है कि सब छोड़ के कहीं दूर चले जाए। कोई हमें समझने वाला ही नहीं, किसी को फर्क ही नहीं पड़ता। हम खुश हैं, दुखी हैं, जिसे जितना प्यार देते हैं वो उतना ही हर्ट करता है। जिसे जितनी वैल्यू देते हैं वो उतना ही ज्यादा दिल दुखाता है। लाख कोशिश कर ले, किसी को खुश नहीं कर पाते। अपना सब कुछ देकर भी किसी का दिल नहीं जीत पाते। प्रेम के लिए, खुशी के लिए रिश्ते जोड़ते हैं, पर बदले में और दर्द मिलता है।